Dear students, today in the class of system analysis and design we will study about the next unit, that is system audit and security. Aaj hum syllabus ke last unit system audit and security ke bare mein baat karenge. To sabse pehle hum janenge ki system audit kya hota hai. It is an investigation to review the performance of an operational system. यानी कि जो operational system है उसकी performance को review करने के लिए जो investigation किया जाता है उसे audit कहते हैं. The objective of the conducting a system audit are as follows. System audit को conduct करने का जो objective है, जो उद्देश्य है, वो इस प्रकार है. पहला, to compare actual and planned performance, जो हमारी actual performance है और जो हमने plan की performance, उनमें comparison check करने के लिए हम audit का use करते हैं. To verify that the stated objectives of system are still valid in current environment, ये verify करने के लिए कि जो objective stated हैं, मतलब दर्शाए गए हैं या दिए गए हैं, वो इस environment के लिए valid हैं या नहीं valid हैं, ये check करने के लिए, verify करने के लिए system audit का use करते हैं. यानी कि ये देखने के लिए कि जिस environment में system work कर रहा है उसके according objectives हमारे balanced हैं या नहीं हैं, ये verify करने के लिए. Then to evaluate the achievements of stated objects, और जो objectives दिए गए हैं उनके achievement को evaluate करने के लिए system audit का use करते हैं. To ensure the reliability of computer based financial and other information, computer पर आधारित जो भी आर्थिक और other information से सूचनाएं हैं उनकी reliability को ensure करने के लिए system audit का use किया जाता है. To ensure all records included while processing के दौरान जितने भी records हैं उन्हें ensure करने के लिए. Then to ensure protection from frauds, और fraud से बचाव के लिए जो protection है उन्हें ensure करने के लिए system audit का हम use करते हैं. ठीक है, तो ये कुछ तरीके हैं. अब हम बात करते हैं audit of computer system uses, यानी कि जो computer system का use करते हैं हम किसी system में, उसका audit करने के लिए data processing auditors audits the use of computer system. Data processing जो auditor हैं वो audit करते हैं computer के use को in order to control it, यानी जिससे कि computer system का जो use है वो control किया जा सके. The auditor need control data which is obtained by computer system itself. जो auditor हैं वो उस data को control करते हैं जो computer system खुद obtain करता है. ठीक है, द सिस्टम ऑडिटर जो होते हैं उनका काम क्या होता है देखते हैं. द रोल ऑफ ऑडिटर बिगिंस एट द इनिशियल स्टेज ऑफ सिस्टम डेवलपमेंट. सिस्टम डेवलपमेंट के इनिशियल स्टेज पर सिस्टम ऑडिटर का रोल स्टार्ट हो जाता है. सो दैट रिजल्टिंग सिस्टम इज सिक्योर, जिससे कि जो हमारा सिस्टम रिजल्टिंग सिस्टम है या सिस्टम है जो डेवलप हो रहा है वो सिक्योर हो सके. इट डिस्क्राइब एन आइडिया ऑफ यूटिलाइजेशन of system that can be recorded which helps in load planning and deciding on hardware and software specification. ये जो system auditor है ये describe करता है एक idea जिससे कि system का utilization हो सके और system की जो भी help है, ठीक है, उसके द्वारा planning और deciding on hardware or software specification को भी हम decide कर सकते हैं. It gives an indication of wise use of the computer system. System auditor का मतलब है कि computer का system का अच्छे से इस्तेमाल करना and possible misuse of the system, और possible जो misuse हैं system के उन्हें remove करना या उनसे बचना, ये सिस्टम ऑडिटर का काम होता है. अब ऑडिट ट्रेल के बारे में देखते हैं. एन ऑडिट ट्रेल और ऑडिट लॉग इज ए सिक्योरिटी रिकॉर्ड
विच इज कंप्राइज्ड ऑफ हु हैज एक्सेस ए कंप्यूटर सिस्टम। ऑडिट ट्रेल का क्या मतलब है? ऑडिट ट्रेल को हम ऑडिट लॉग भी कहते हैं। इज ए सिक्योरिटी रिकॉर्ड, ये एक सिक्योरिटी रिकॉर्ड है विच कंप्राइज ऑफ हु हैज एक्सेस द कंप्यूटर सिस्टम। और इसका क्या मतलब है? इस सिक्योरिटी रिकॉर्ड का मतलब है कि कंप्यूटर सिस्टम को कौन एक्सेस करेगा, ठीक है, एंड व्हाट ऑपरेशन आर परफॉर्म्ड ड्यूरिंग ए गिवन पीरियड ऑफ टाइम, और दिए गए टाइम के अनुसार कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म किया जाएगा कंप्यूटर पर, ये हमारा ऑडिट ट्रेल का वर्क होता है या ऑडिट ट्रेल इसे होल्ड करता है कि कौन कंप्यूटर को एक्सेस करेगा और क्या किस टाइम के अकॉर्डिंग कौन सा काम परफॉर्म होगा। ऑडिट ट्रेल्स आर यूज्ड टू डू डिटेल्ड ट्रेसिंग ऑफ हाउ डेटा ऑन द सिस्टम हैज चेंज्ड। जो ऑडिट ट्रेल है वो ट्रेस करता है डिटेल सिस्टम को कि कैसे डेटा हमारा जो है चेंज होता है या किया जाएगा। इट प्रोवाइड डॉक्यूमेंट्री एविडेंस ऑफ वेरियस कंट्रोल टेक्निक, ये वेरियस कंट्रोल टेक्निक की डॉक्यूमेंट्री एविडेंस प्रोवाइड कराता है दैट ए ट्रांजैक्शन इज सब्जेक्ट टू ड्यूरिंग इट्स प्रोसेसिंग। ऑडिट ट्रेल्स डू नॉट एग्जिस्ट इंडिपेंडेंटली, ऑडिट ट्रेल्स इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट नहीं होते हैं, दे आर कैरिड आउट एज ए पार्ट ऑफ द अकाउंटिंग फॉर रिकवरिंग लॉस्ट ट्रांजेक्शन। ऑडिट ट्रेल कैरी किए जाते हैं जैसे कि अकाउंटिंग के पार्ट को हम कैरी करते हैं, रिकवरिंग द लॉस्ट ट्रांजेक्शन यानी लॉस्ट ट्रांजेक्शन की रिकवरी के लिए ऑडिट ट्रेल को हम कैरी करते हैं। क्लियर? ऑडिट मेथड्स की बात करें तो ऑडिट मेथड्स क्या होते हैं? ऑडिटिंग कैन बी डन इन टू डिफरेंट वेज, ऑडिटिंग दो तरीके से की जाती है। पहला ऑडिटिंग अराउंड द कंप्यूटर, कंप्यूटर के आसपास ऑडिटिंग करना यानी कंप्यूटर से रिलेटेड ऑडिटिंग करना, जैसे कि टेक सैंपल इनपुट एंड मैनुअली अप्लाई प्रोसेसिंग रूल्स, एक सैंपल इनपुट लेते हैं और उसे मैनुअली अप्लाई करते हैं प्रोसेसिंग रूल, जिसके आधार पर हम इनपुट को प्रोसेस करा रहे हैं उन्हीं रूल के आधार पर उस सैंपल इनपुट को भी हम मैनुअली अप्लाई करते हैं। कंपेयर आउटपुट विद कंप्यूटर आउटपुट, और फिर उस मैनुअली प्रोसेसिंग आउटपुट को कंप्यूटर आउटपुट से कंपेयर करते हैं। ये तो हो गया ऑडिटिंग अराउंड द कंप्यूटर। अब बात करते हैं ऑडिटिंग थ्रू द कंप्यूटर। एस्टेब्लिश ऑडिट ट्रेल विच अलाउ एग्जामिनिंग सेलेक्ट इंटरमीडिएट रिजल्ट, ये क्या करता है? कंप्यूटर के थ्रू और कंप्यूटर के चारों तरफ और कंप्यूटर से यानी कंप्यूटर के अराउंड द कंप्यूटर क्या किया जाता है यानी विदाउट कंप्यूटर के और कंप्यूटर के साथ क्या किया जाता है ऑडिटिंग में। एस्टेब्लिश ऑडिट ट्रेल को एस्टेब्लिश करते हैं विच अलाउ एग्जामिनिंग सेलेक्ट इंटरमीडिएट रिजल्ट, जो भी इंटरमीडिएट रिजल्ट है उसे सेलेक्ट किया जाएगा, एग्जामाइन किया जाएगा। कंट्रोल टोटल प्रोवाइड इंटरमीडिएट चेक्स, और जो टोटल प्रोवाइड इंटरमीडिएट चेक्स होंगे ऑडिट ट्रेल के द्वारा हमें जो मिलेंगे उन्हें कंट्रोल किया जाएगा, ठीक है। अब हम बात करेंगे थ्रेट्स टू कंप्यूटर सिस्टम सिक्योरिटी। कंप्यूटर सिस्टम सिक्योरिटी में जो थ्रेट्स हैं उनके बारे में बात करेंगे। सिक्योरिटी थ्रेट्स कैन बी मैनी लाइक सॉफ्टवेयर अटैक्स, थेफ्ट ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, आइडेंटिफाई थेफ्ट ऑफ इक्विपमेंट और इंफॉर्मेशन। सिक्योरिटी थ्रेट्स कई तरह के हो सकते हैं जैसे कि सॉफ्टवेयर अटैक, थेफ्ट ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की चोरी, आइडेंटिफाई चोरी को आइडेंटिफाई करना, थेफ्ट ऑफ इक्विपमेंट की चोरी और इंफॉर्मेशन की चोरी, ये सारे हमारे सिक्योरिटी थ्रेट्स हो सकते हैं, ठीक है। थ्रेट्स कैन बी एनीथिंग दैट, अब ये इसमें हम बता रहे हैं कि थ्रेट्स क्या होते हैं, तो थ्रेट कैन बी एनीथिंग दैट कैन टेक एडवांटेजेस ऑफ ए वर्नरेबिलिटी टू ब्रीच सिक्योरिटी एंड नेगेटिवली अल्टर रेज हार्म ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट ऑफ इंटरेस्ट। थ्रेट का मतलब है ऐसे कैन बी एनीथिंग, थ्रेट कुछ भी हो सकता है,
दैट कैन टेक एडवांटेज ऑफ वल्नरेबिलिटी, जो कि कुछ वल्नरेबिलिटीज की जो एडवांटेज लेता है वो थ्रेट्स हो सकता है। अब हम बात करते हैं सॉफ्टवेयर अटैक की। सॉफ्टवेयर अटैक्स मीन्स अटैक बाई वायरस, वॉर्म्स, ट्रोजन हॉर्सेज एटसेट्रा। यानी कि सॉफ्टवेयर अटैक का मतलब है वायरस के द्वारा अटैक, बॉम्ब्स के द्वारा, ट्रोजन हॉर्स के द्वारा अटैक किया जाता है, वो हमारा सॉफ्टवेयर अटैक कहलाता है। मैनी यूजर्स बिलीव दैट मेलवेयर, वायरस, बॉम्ब, बॉट ऑल आर सेम थिंग। कई यूजर ये जानते हैं कि जो मेलवेयर हैं, वायरस हैं, बॉम्ब्स हैं, बॉट्स हैं, ये सारे सब एक ही चीज़ हैं, बट दे आर नॉट सेम, लेकिन ये सेम नहीं है। ओनली सिमिलरिटी इज दैट दे ऑल आर मेलिशियस सॉफ्टवेयर। बस एक सिमिलरिटी है, ये सारे मेलिशियस सॉफ्टवेयर हैं, दैट बिहेव डिफरेंटली, जो कि अलग अलग तरह का व्यवहार करते हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं मेलवेयर की। इज ए कम्बिनेशन ऑफ टू टर्म, मेलवेयर दो टर्म्स का कम्बिनेशन है, मेलिशियस एंड सॉफ्टवेयर, मेलिशियस और सॉफ्टवेयर दो टर्म का कम्बिनेशन है। सो मेलवेयर बेसिकली मीन्स मेलिशियस सॉफ्टवेयर, मेलवेयर को हम मेलिशियस सॉफ्टवेयर भी कहते हैं। दैट कैन बी एन इंट्रूसिव प्रोग्राम कोड और ए एनीथिंग, दैट एक प्रोग्राम कोड हो सकता है और कुछ भी हो सकता है, दैट इज डिजाइन टू परफॉर्म मेलिशियस ऑपरेशन ऑन सिस्टम, जो कि सिस्टम में मेलिशियस ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए डिजाइन किया जाता है। ओके, तो मेलवेयर कैन बी डिवाइडेड इंटू टू कैटेगरी, मेलवेयर दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। पहला है इन्फेक्शन मेथड एंड सेकेंड इज मेलवेयर एक्शन, यानी दो कैटेगरी से हमारे मेलवेयर डिफाइन किए। इन्फेक्शन मेथड में कौन कौन से मेलवेयर हैं और मेलवेयर एक्शंस के अकॉर्डिंग कौन कौन से मेलवेयर हैं, ये हम देखेंगे कल के लेक्चर में। ठीक है, तो आज का जो हमारा लेक्चर था जिसमें हमने देखा सिस्टम ऑडिट क्या होता है, सिस्टम ट्रेल क्या होता है, ठीक है, और सिस्टम सिक्योरिटी के थ्रेड्स के बारे में। स्टूडेंट्स, कल के लेक्चर में हम इसके आगे की पार्ट्स की बात करेंगे। तो आज के वीडियो लेक्चर में स्टूडेंट्स इतना ही। ओके, थैंक यू।